भयंकर भाव में भुशुड़ी पड़ा शेयर मार्केट वर्षक भितर निवेशकों उपरे सबुठु बड़ माड़ गोटे दिन में लोके हराइले 15 लाख कोटी टंका। ईरान अमेरिका युद्धर पड़ा सबुठारु बड़ प्रभाव। राज्यसभा निर्वाचन को नहीं सुभाषिनी चांचल्यकर बयान कहले नवीन को निर्देश अनुसार संतृप्त मिश्र को देइथिले प्रथम पसंद भोट द्वितीय पसंद भाव में दिलीप राय को देइछंती भोट। सुभाषिनी उद्देश्य प्रमीला कहले चोर मुह टाण। बदलुछि बीजेडीर रणनीति बदलुछंती नवीन एबे सरकार को घेरुछंती विरोधी दल नेता। पूर्वरु बीजेपी को समर्थन देउथिबा नवीन एबे पाल्टी जाइछंती बड़ समालोचक। कांग्रेस रे तीव्र हेलानी भक्त रमेश कली। भक्तदास कहले गुंडागिरी रे चलेनी संगठन हजारे रमेश प्रतिवाद कले भी हाथ बंचिब। रमेश कहले कांग्रेस को गुड़ाई देबे भक्तदास। एससीबी मेडिकल रे अग्निकांड को नहीं हुलस्थुल विधानसभा लगातार 3 दिन पर धोईगला प्रश्नकाल। स्वास्थ्य मंत्री और एससीबी सुपरिटेडेंट विरोध में कार्यानुष्ठान दाबी। बीजेपी कहला आलोचना को आसंतु विरोधी कहारी को छाड़िबे नहीं सरकार। विश्वर द्वितीय बृहत एलएनजी प्लांट उपरे मिजाइल मार कतार एलएनजी प्लांट उपरे ईरान आक्रमण व्यापक क्षयक्षति सारा विश्व उपरे पड़िपारे प्रभाव। सेपटे बेरुट सहर उपरे इज्राएल आक्रमण में माटी में मिशिला विशालकाय कोठा।